बात करने वाले हैं बेस्ट पीसी बिल्ड गाइड अंडर 30,000। 30,000 के अंदर एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने के बारे में हम लोग बात करेंगे। 30,000 के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए जो हम लोग पेयर कराने वाले हैं, इसका पेयरिंग बहुत ही बेहतरीन बैठने वाला है, बहुत ही बेहतरीन ये पीसी बनकर के रेडी होने वाला है, जिस पर आप आराम से अच्छे लेवल से गेमिंग्स भी कर पाएंगे और वीडियो एडिटिंग भी करना चाहते हैं तो बिल्कुल भी कर पाएंगे। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, समझने के लिए वीडियो साथ अंत तक बने रहें। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। बाकी दोस्तों, इन सभी पार्ट्स को सही प्राइस में खरीदने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। जब भी सही प्राइस आता है हम लोग वहां पे शेयर करते हैं। बाकी इसका प्रैक्टिकली वीडियो देखना है, बिल्ड की वीडियो देखनी है तो आप बाबा टेक रिव्यू चैनल को जाकर के सब्सक्राइब करें, क्योंकि सारी बिल्ड वहां पे आएंगी जहां पर प्रैक्टिकली आपको टेस्टिंग करके दिखाया जाएगा। लेकिन गाइड देखनी इसलिए जरूरी है कि गाइड से आप ये समझ पाएंगे कि आपके बजट के अकॉर्डिंग और क्या घटाया बढ़ाया जा सकता है, और आप अपने अकॉर्डिंग जो है कंपोनेंट्स का चुनाव कर पाएंगे अपने बजट के अकॉर्डिंग। इसीलिए गाइड्स देखनी बहुत ज्यादा जरूरी है। आइए हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले चूंकि हमेशा की तरह प्रोसेसर की हम लोग बात करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग कंपोनेंट का सिलेक्शन करेंगे। तो बजट हमारा कम है, उसकी वजह से हम लोग, चूंकि ये इंटेल की तरफ से होने वाला है, तो इंटेल का i3 12100F प्रोसेसर हम लोग इसके अंदर सेलेक्ट कर रहे हैं। ये i3 से आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ये i3 है लेकिन 4 कोर 8 थ्रेड्स का प्रोसेसर है। ये अपने आप में बहुत ही कमाल का प्रोसेसर होने वाला है, उतना दबने वाला नहीं है। बूस्ट में 4.3 गीगाहर्ट्ज तक जाता है। मिला जुला करके इसका परफॉर्मेंस बहुत ही कमाल का रहने वाला है, इसीलिए आपको ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। जो इसका प्राइस है मात्र 7,500 रुपए, 7 से 7,500 रुपए के बीच में मिलता है। इस बजट के अंदर आने वाला जो ये प्रोसेसर है 12th जनरेशन का एक बहुत ही कमाल का प्रोसेसर रहने वाला है। इस पे कौन कौन से गेम्स आप चला सकेंगे हम उस पर भी बात करेंगे, बस वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। तो ये प्रोसेसर हम लोगों को लेना है, क्योंकि ये एक सीपीयू है, एफ सीरीज है तो सीपीयू है, हमें एक ग्राफिक कार्ड लगाना ही लगाना है, क्योंकि हमें गेमिंग्स करना है। एक गेमिंग पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो उसके अंदर डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड हम लोग जरूर लगाएंगे। तो इसीलिए हमने एफ सीरीज का प्रोसेसर लिया है। तो जब ग्राफिक कार्ड लगाएंगे तो थोड़ा सा पीसी महंगा होगा, लेकिन ग्राफिक कार्ड के साथ ही आपका 30,000 के अंदर जो है ये बनेगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं हमें 25 से भी अंदर बनाना है, तो आपको इसका iGPU बाय करना चाहिए। i3 का 12100 जिसके अंदर F नहीं है, इधर 7,500 का मिलेगा, और वो जो है 9,999 यानी कि 10,000 का मिलेगा, यानी कि 2,500 रुपए ही महंगा पड़ेगा। तो ये iGPU के साथ में पीसी बिल्ड हो जाएगा और आपका पैसा बचेगा। लेकिन ये iGPU उतना पावरफुल नहीं होगा जो कि हम लोग ग्राफिक कार्ड लगाने वाले हैं, उसके साथ में आपको बिल्कुल मजा आने वाला है। तो इसीलिए अगर 30,000 तक का बजट है तो आप F सीरीज का प्रोसेसर लीजिए, यहां पर प्रोसेसर में पैसा बचाइए 2,500, और वो ले जाकर के जो है आप GPU में लगा दीजिए, बिल्कुल भी मजा आ जाएगा। बाकी अगर मदरबोर्ड की बात करें तो चूंकि हमारा बजट कम है, जैसे कि हम स्टार्टिंग से ही चल रहे हैं, कम बजट के अंदर हमको पीसी बिल्ड करना है, तो उसके लिए MSI का Pro H610M-E मदरबोर्ड आप बाय कर सकते हैं। इसके ऊपर जो है 12, 13, 14 कोई सा भी जनरेशन का प्रोसेसर आप लगा सकते हैं। PCI का Gen 4 इसके ऊपर मिलता है, M.2 Gen 3 का सपोर्ट मिलता है, बाकी USB 3.2 Gen 1 का सपोर्ट भी इसके ऊपर देखने को मिल रहा है, HDMI और VGA पोर्ट मिलता है। डायरेक्टली M.2 मदरबोर्ड पे लगेगा, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। प्राइस इसका 5,756 रुपए दिखा रहा है। ये 5,500 से 6,000 के बीच में प्राइस बना रहता है। इस प्राइस में बहुत अच्छा मदरबोर्ड है, आप इसको बाय कर सकते हैं। या फिर इससे अगला अगर थोड़ा सा और ऊपर खर्च करना चाहते हैं और बेहतर मदरबोर्ड चाहिए, तो आप MSI का Pro B760M-E बाय कर सकते हैं। इस पर भी 12, 13, 14 जनरेशन आप चला सकते हैं। PCI Gen 4 का सपोर्ट इसके ऊपर भी मिलता है, और DDR4 4800 मेगाहर्ट्ज का जो है आप इस पर सपोर्ट देख पाएंगे। M.2 डायरेक्ट इसके ऊपर भी लगता है। इसका प्राइस जो है 8,693 रुपए दिखा रहा है। 8,500 से 9,000 रुपए के बीच में इसका प्राइस हमेशा देखा जाता है। चूंकि ये B760M है, ये ऊपर वाला चिपसेट है, ये महंगा होता है, लेकिन इसका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा निकल करके आएगा। प्रोसेसर को ये बिल्कुल भी उसके पिक लेवल तक यूज कर पाता है। जो पिछला वाला मदरबोर्ड है थोड़ा सा कमजोर पड़ जाता है, लेकिन ये पिक लेवल तक यूज करता है। लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, हमारा बजट कम है तो हम पिछला वाला भी लगा सकते हैं। यहाँ पर आपके बजट पे डिपेंड करेगा कि आपका बजट कहां तक जा रहा है। इसके अलावा एक और मदरबोर्ड बहुत ही बेहतरीन है, गीगाबाइट की तरफ से आने वाला गीगाबाइट H610M है। अगर आपको 4 डिस्प्ले लगातार चलाना होगा
होगा डायरेक्टली अगर आप जो है स्टॉक ट्रेडिंग के लिए इसी पीसी को अगर स्टॉक ट्रेडिंग के लिए बिल्ड कर रहे हैं तो बेहतर होगा। अगर आपको गेमिंग्स नहीं करना है, अगर आपको हैवी वीडियो एडिटिंग नहीं करना है, ग्राफिक कार्ड नहीं लगाना है, आपको सिर्फ जो है आपको ट्रेडिंग करना है, तो आप iGPU ले लीजिए, विदाउट एफ वाला प्रोसेसर i3 का ले लीजिए और ये मदरबोर्ड ले लीजिए गीगाबाइट का H610M S2H V2 मॉडल ले लीजिए। इसके अंदर क्या है कि चारों ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, यानी कि VGA पोर्ट भी आपको मिल जाता है, DVI पोर्ट मिलता है, डिस्प्ले पोर्ट मिलता है और HDMI मिलता है। डायरेक्टली आप 4 डिस्प्ले कनेक्ट कर पाएंगे, ये इस मदरबोर्ड की खास बात है। तो यहां पर मदरबोर्ड थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, 8,999 रुपए, यानी कि 9,000 रुपए का मदरबोर्ड मिल रहा है। तो यहां पर बेनिफिट क्या होगा कि आपको ग्राफिक कार्ड नहीं लगाना पड़ा, 30,000 के अंदर अंदर ही आपका जो है एक 4 मॉनिटर के लिए एक पीसी बिल्ड हो गया और बहुत ही अच्छा काम करेगा, क्योंकि 12th जनरेशन है तो आपको ऑनलाइन परफॉर्मेंस भी अच्छा मिलने वाला है, इंटरनेट का परफॉर्मेंस भी आपको अच्छा निकल करके आएगा। वैसे गेमिंग्स की बात हम लोग कर रहे हैं, वीडियो एडिटिंग की बात कर रहे हैं, तो हम लोग F सीरीज वाला प्रोसेसर और इनमें से कोई भी मदरबोर्ड और उसके अलावा ग्राफिक कार्ड हम लोग लगाएंगे। कौन सा ग्राफिक कार्ड लगाएंगे जो कि 30,000 के अंदर पीसी बिल्ड हो जाएगा, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। आगे रैम की बात करें तो हमारा बजट बहुत ही अगर कम है, 1200-1300 रुपए के अंदर अगर आपको रैम चाहिए तो आप क्रूशियल का 8GB का DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज वाली आप बाय कर सकते हैं विदाउट हीट सिंक, जो कि 1300 रुपए का इस वक्त मिल जाएगी, 1200 से 1300 रुपए में मिल जाती है। इसके अलावा मैं कहूंगा कि आप गेमिंग पीसी अगर बिल्ड कर रहे हैं तो हीट सिंक वाली रैम लगाएंगे तो क्या होगा कि जब रैम हीट नहीं होगी तो वहां पर परफॉर्मेंस बहुत अच्छा खासा निकल करके आ जाता है। रैम हीट होती है तो परफॉर्मेंस ड्रॉप होता है, तो उसके लिए XPGA डाटा का 3200 मेगाहर्ट्ज का भी हीट सिंक रेड कलर की रैम आती है, रेड एंड सिल्वर में, बहुत ही कमाल की रैम है, बहुत ही परफॉर्मेंस भी बेहतरीन है। 1500-1600 रुपए के अंदर अगर मिलता है समझ लीजिए कि आपको एक डील मिल रही है। बिल्कुल आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल मजा आ जाएगा, हीट सिंक है इसीलिए हीट भी नहीं होती है। उसके अलावा अगर 16GB अगर आपको लगाना है तो XPGA डाटा का ही लगा लीजिए, तो 2616 रुपए का पड़ेगा। प्राइस बहुत अच्छा है 16GB के हिसाब से, चाहे तो 8-8GB की 2 लगा सकते हैं, वो महंगा थोड़ा सा पड़ जाएगा, वो 3000 से ऊपर चला जाएगा। और एक ही 16GB अगर लगाना चाहते हैं तो 2616 रुपए का पड़ेगा, जो कि 16GB। इंटेल पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो उतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे तो सिंगल भी आप लगा सकते हैं, लेकिन AMD के साथ में अगर बिल्ड करते हैं तो दोनों चैनल को यूज करने के लिए 2 रैम लगाना पड़ता है, तभी परफॉर्मेंस निकल करके आ जाती है, लेकिन प्रैक्टिकली इंटेल में उतना फर्क नहीं पड़ता है। उसके बाद स्टोरेज की बात करें तो हम अलग अलग स्टोरेज की बात नहीं करेंगे, डायरेक्टली जो है आपको 500GB लगाना है, 500GB Gen 4 की SSD लगाइए। Gen 4 से क्या होगा कि एक फ्यूचर प्रूफ भी रहेगा, आपको स्पीड भी अच्छा मिलेगा, और चूंकि आप 12th जनरेशन पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो आपको जो मदरबोर्ड आप सेलेक्ट कर रहे हैं Gen 3 की भले ही मदरबोर्ड हो, लेकिन वो Gen 4 वाली SSD को सपोर्ट कर जाएगा, स्पीड भले ही जो है आपको Gen 3 वाली मिलेगी। लेकिन उसकी मैं क्यों लेने के लिए कह रहा हूं Gen 4 वाला, क्योंकि Gen 4 वाले का प्राइस आपको सस्ता मिल रहा है, डाउन है प्राइस, तो ले लेंगे तो फ्यूचर में जब मदरबोर्ड बदलेंगे या नेक्स्ट पीसी बिल्ड करेंगे तो आप इससे हाई परफॉर्मेंस निकाल पाएंगे। जैसे कि अगर हम बात करें SN 580 ये Gen 4 की एंट्री लेवल की SSD है और ये 4100 MB पर सेकंड के आसपास इसकी स्पीड आती है और प्राइस 3099 रुपए है। और यहीं पर SN 570 की बात करें तो वो भी 3032 रुपए के आसपास ही आती है, तो हम Gen 4 की क्यों ना लें। वहीं पर अगर हम Gen 4 की SSD अगर हम क्रूशियल P3 प्लस की बात करें तो 500GB की इस वक्त 3060 रुपए की है, तो हम क्यों ना Gen 4 की लें। तो क्रूशियल P3 प्लस जो है Gen 4 की एंट्री लेवल की SSD है क्रूशियल की, इसकी जो स्पीड है 4700 MB पर सेकंड के आसपास की है, तो बेहतर होगा कि आप जो है क्रूशियल P3 प्लस लें या फिर WD का SN 580 लें। लिंक मैंने दे रखा है, जो आपको सही लगे वो आप बाय कर सकते हैं। आगे ग्राफिक कार्ड, हमें इसके अंदर कौन सा ग्राफिक कार्ड लगाना है जिसकी वजह से बढ़िया परफॉर्मेंस मिले वीडियो एडिटिंग में भी और गेमिंग्स में भी। उसके लिए आपको सेलेक्ट करना है कम से कम AMD की तरफ से आने वाला RX 550 ग्राफिक कार्ड आपको लगाना है, क्योंकि इसके अंदर एनकोडिंग का भी सपोर्ट मिलता है, जिसकी वजह से आपकी रेंडरिंग फास्ट होगी, वीडियो एडिटिंग में ये हेल्प करेगा। इससे नीचे का किसी के अंदर भी या फिर इस रेंज के अंदर कोई सा भी और ग्राफिक कार्ड नहीं है जिसके अंदर आपको एनकोडिंग का सपोर्ट मिले, जिससे आपको वीडियो एडिटिंग में आपको रेंडरिंग का सपोर्ट अच्छा मिल जाए। इसीलिए कम से कम RX 550 लगाना है, ताकि आपको गेमिंग में भी अच्छा परफॉर्मेंस निकल करके आएगा और वीडियो एडिटिंग में भी अच्छा परफॉर्मेंस निकल करके आएगा। और ये सफीरे का अगर आप लेते हैं तो अभी इस वक्त फिलहाल 8486 रुपए दिखा रहा है, लेकिन ये 8000 के नीचे नीचे मिलता है, 7,000 7,500 तक हमने देखा है इसको होते हुए। सही प्राइस में आए तो आप लें। इसके अलावा पावर कलर का भी एक बहुत ही अच्छा RX 550 ग्राफिक कार्ड है, जो कि थोड़ा सा ये स्मॉल फॉर्म फैक्टर में है। अगर पतला वाला पीसी अगर आप कैबिनेट लेते हैं तो उसके अंदर ये फिट हो जाता है, लेकिन पिछला वाला जो मॉडल है सफीरे का वो पतले वाले कैबिनेट्स में नहीं आएगा, ये पतले वाले कैबिनेट में भी आ जाएगा। तो ये भी एक एडवांटेज है। अगर ये पावर कलर का मिल जाता है 7,000 साढ़े 7,000 में मिल जाता है तो आप इसको बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं। इसके अलावा एस्रोक का मिल
मिल जाएगा, एस्ट्रोक फैंटम का मिल जाएगा RX 550, इस वक्त 7,999 रुपए प्राइस है, यानी कि 8,000 रुपए के अंदर है। तो इन सब में जो भी सस्ता आपको मिलता है वो आप बाय कर सकते हैं। बाकी कैबिनेट्स की बात करें तो मैंने लिंक दे रखा है, एक से एक कैबिनेट का लिंक दे रखा है, जिनकी फिटिंग अच्छी आएगी, उनमें से जो भी आपको पसंद आता है वो आप बाय कर सकते हैं। तो यहां पर ओवरऑल की अगर हम बात करें तो i3 12th जनरेशन 12100F प्रोसेसर आपको बाय करना है, साथ में RX 550 ग्राफिक कार्ड बाय करना है, और बाकी सारे कंपोनेंट्स जो कि मैंने बताया उनमें से आपको बाय करना है, अपने बजट के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना है। तो ये आपके चॉइस पर थोड़ा मोड़ा प्राइस ऊपर नीचे होगा, लेकिन ये 30,000 के अंदर बनकर के रेडी होगा, जिस पर एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस आप जो है निकाल सकते हैं। आपको बिल्कुल भी मजा आ जाने वाला है। तो दोस्तों ये था वीडियो एक 30,000 के अंदर बनने वाला एक बेहतर पीसी बिल्ड गाइड के बारे में। बाकी ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस तरह की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।